हेलो दोस्त, आप लोग के बीच हम आए हैं सीनारेस्ट टैबलेट के लेकर। जो टैबलेट सर्दी खांसी में अधिक मात्रा में यूज होने वाली दवा है। एक ही टैबलेट आप लोग को खाते ही आपको बेस्ट रिजल्ट इसका मिलेगा। इसके कंपोजिशन की बात किया जाए, इसमें पैरासीटामोल 500 mg मिला हुआ है, फेनाइलफेराइन 10 mg मिला हुआ है और सीपियम 2 mg मिला हुआ है, जो सर्दी खांसी में इसका बेस्ट रिजल्ट रहता है। और इस अगर MRP की बात किया जाए तो 15 टैबलेट का 120 रुपया रहता है। यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगे लाइक और शेयर कमेंट करना। थैंक यू।